Ryzen 5 3600 CPU जो काफी ज्यादा चल रहा है आजकल मार्केट में, और GeForce RTX 3060 Ti जो कि Zotac का है, ये भी काफी नया है। और उसके साथ हम यूज करने वाले MSI का B415 वाईफाई इनबिल्ट मदरबोर्ड जो कि कंपेटेबल है AMD Ryzen 3000 सीरीज के लिए, काफी ज्यादा अच्छा है। इसके बाद हम यूज कर रहे हैं गीगाबाइट का 650 वॉट का पावर सप्लाई यूनिट, और इसके साथ हम HyperX के 16x2 रैम वाले कार्ड यूज कर रहे हैं जो कि इनका RPM है 3200, और उसके साथ हम यूज कर रहे हैं SSD 250GB की जो कि काफी ज्यादा फास्ट है, मतलब 7000 का RPM है, इतना ज्यादा अच्छा एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था इस प्राइस रेंज में। और इसके साथ हम यूज कर रहे हैं नॉर्मल सा 8TB का हार्ड डिस्क, और इसके साथ हम ये दो बहुत ही ज्यादा कूल RGB फैंस यूज करने वाले जो कि रात को बहुत सेक्सी लगेगा इसके साथ। कि इसमें जो ये काफी ज्यादा फ्रेजाइल आइटम है, तो इसे कभी मतलब इसे पकड़ने से साइड से ही है, और जैसे कि आप देख रहे हैं इस साइड से कभी टच नहीं करना, ठीक है। तो इसके अंदर एक ट्राइंगल बना होगा, उसको उसमें मैच करना होता है बस। तो ट्राइंगल की साइड है, मुझे दिख तो रहा है ट्राइंगल, तो इसे उठाते हैं और इसे बस इसके ऊपर हल्का सा प्लेस करना है, इसे मतलब दबाना नहीं है, ये प्लेस हो चुका है। तो मेरे हिसाब से हाँ ये लग गया, प्रोसेसर लग चुका है, ठीक है प्रोसेसर लग गया। अब मैं इसको फैन का देखता हूँ, फैन को लगाना है तो इन्हें रिमूव करना पड़ेगा मेरे हिसाब से, क्योंकि हाँ इन्हें रिमूव करना पड़ेगा। तो मैं फैन कसने के बाद चेक कर लो प्रॉपर्ली कसा है कि नहीं, आराम से। तो अब मैं इसे इधर कनेक्ट कर देता हूँ, इधर लिखा हुआ है CPU फैन 1, तो जिसके अंदर पता जाएगा बहुत इजीली क्लिक से बताएंगे। ये लग चुका है, प्रॉपर क्लिक की वजह से अल्टरनेट में लगाना है। तो मुझे मालूम चला कि एक साइड से अगर मैं ज़्यादा पुश करूँगा तो ये बेटर तरीके से होगा। जैसे मतलब पहले मैं इसको इसके अंदर ले जाऊँ, नाइस, फिर एक तरफ से दबा दूँ तो ये कनेक्ट हो गया इस साइड, और इस साइड भी प्रॉपर्ली कनेक्ट हो चुका है दोनों तरफ से, बढ़िया। अब मैं SSD कनेक्ट करूँगा, SSD के इसे इधर लगाना है, इधर लिखा हुआ है M2 शील्ड, तो इसके अंदर ये रहा इसका स्क्रू। तो मैं एक बार पुश करना है, हो गया कुछ। अब ऐसे ले जाकर ये
हमारा केस मिड साइज का हमने लिया है, तो ये भारी तो नहीं है, तो मैं इसे इस साइड से खोलता हूँ। अभी सबसे पहले जो मुझे लग रहा है मुझे लगाना चाहिए इसके अंदर PSU, तो मैं वायर्स इतने ज़्यादा भारी हैं कि इसको भी बाहर निकालने की कोशिश कर रहा हूँ और इसके अंदर लाइन हो जाए। मुझे लगा इसका कवर निकाला, आर्टिस्ट ड्राइव इसके अंदर इस तरफ से लगेगी। हमें मदरबोर्ड लगाना है, तो उसके लिए हम सबसे पहले ये निकालेंगे। ये स्क्रीन करता हूँ। हमारा मदरबोर्ड एकदम से टाइट हो चुका है, फिक्स हो चुका है इसके अंदर बिल्कुल। तो मैं लग रहा था
बाकी केसेस में क्या होता है कि ये खुल जाता है, बट इधर मुझे लग रहा है कि तोड़ना ही पड़ेगा क्योंकि और भी ऑप्शन लग नहीं रहा है। तो ये दो निकालने पड़े इधर से, ये बाहर और ये बीच वाले का देखना पड़ेगा। नहीं तो ये रहा ग्राफिक कार्ड, काफी मस्त लग रहा है देखने में। तो ये ऑब्वियसली इस डायरेक्शन से रहेगा क्योंकि ये सीधे आना चाहिए, प्लस ये साइड लगेगा। तो देखता हूँ, इसमें स्लाइडिंग कर जाता है बस। इधर से लॉक लग चुका है, चेन स्लाइडिंग कर गया, बस इस साइड में दिख रहा है, इधर से स्क्रीन करना है। तो ये प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए हमने ये फैंस इस तरफ इंस्टॉल कर दिए, जिस वजह से ये प्रॉपर इन एंड आउट वाला सिस्टम बन जाए। और फिर मैंने ये 24 पिन वाला मदरबोर्ड वाला ये कनेक्ट कर दिया अपने PSU के साथ, और इसके बाद ये GPU वाला कनेक्शन भी कर दिया। ये PCI केबल इधर आगे कनेक्ट हो गई है। और अब मैं इसे कनेक्ट करने वाला हूँ, ये है JSB2, ये मतलब USB 3 के लिए यूज होता है। इसका पोर्ट ये नीचे है, दिख रहा होगा। ये काफ़ी आराम से करना चाहिए क्योंकि ये काफ़ी फ्रेजाइल है, मतलब मदरबोर्ड वाला नहीं, ये जो ब्लू है ये प्लास्टिक का बना हुआ है, ये काफ़ी फ्रेजाइल आइटम है। ये 8 पिन पावर सप्लाई यूनिट से जो आया है वो जाएगा इधर CPU वाला, CPU को पावर देने के लिए। तो ये मैं हाँ लग गया। हमें हार्ड डिस्क को पावर सप्लाई करनी है, तो इसके लिए ये पोर्ट है, SATA पोर्ट बोलते हैं। तो इसको इसके अंदर लगा देंगे, स्लो ये से लग गया। अब इसके बाद में ये और ये हमने पीछे जो हार्ड डिस्क लगा रखी थी उसका हमने मदरबोर्ड से कनेक्शन कर दिया। इसके अंदर हमने SATA पोर्ट 1 यूज़ किया है। ऊपर वाले जो है वो SATA 5 and 6 है, बट हमें इसे अभी यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि हमने ये जो M2 SSD लगा रखी है, इसकी वजह से वो पोर्ट्स डिसेबल हो जाते हैं। तो अब हमने ये कनेक्शन कर लिया है दो चीज़ों का। एक लेफ्ट मोस्ट में हमने ऑडियो वाला पोर्ट कनेक्ट कर लिया इसका केस का, और USB वाला पोर्ट कनेक्ट कर लिया ये यहाँ पर, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग कनेक्शन करने जाएंगे SATA केबल का, केस वाली जो SATA केबल है वो जाके लगेगी इसमें पावर सप्लाई यूनिट की, जो ये फीमेल है और ये मेल है। कनेक्शन हो गया। केस के बाकी पोर्ट का कनेक्शन कर लिया है। तो ऊपर वाले जो है पावर LED प्लस माइनस से काफ़ी ज़्यादा है, लेफ्ट वाला प्लस है, राइट वाला माइनस, फिर उसके बाद है पावर स्विच ऊपर, फिर उसके बाद हमने नीचे कनेक्ट किया HDD LED जिसमें लेफ्ट वाला प्लस है, राइट वाला माइनस, और उसके साइड में हमने कनेक्ट किया है रीसेट स्विच। और 9th वाला जो पोर्ट है उसे अभी एम्प्टी छोड़ना है क्योंकि वो जस्ट रिजर्व्ड है, उसका भी कोई यूज़ नहीं है। बस आखिरी के दो कनेक्शन रह गए। पहला ये हमारा 8GB फैन वाला, ये जाके लगेगा इसमें पावर सप्लाई यूनिट का। It took longer than expected, और ये बस अब ये दो कनेक्शन खत्म। और अब ये PSU का पावर कॉर्ड, ऐसे PlayStation का that we will be waiting for। करते हैं चालू से, देखते हैं कैसे चालू होगा। Oh my God,
और ये फर्स्ट टाइम में चालू हो गया, हर चीज़ चल रही है। इधर देख सकते हैं, इधर CPU फैन स्टार्ट हो गया, ग्राफिक कार्ड स्टार्ट हो गया, प्रॉपर RGB भी काम कर रही है। देखो तो फ्रंट पैनल की भी लाइटिंग काम कर रही है, अभी तक हर चीज़ काम कर रही है। बैक कूलर भी काम कर रहा है। नाइस नाइस नाइस, everything seems to be working now. Let me connect my monitor. मॉनिटर कनेक्ट किया, ओके। तो MSI वाला वो आ गया है मॉनिटर में। ये आई से मोड कर दिखाता हूँ, आई से मोड से, ओके। तो ये बोल रहा है अभी बूट वाली पेन ड्राइव लगा लीजिए, तो पेन ड्राइव लगाता हूँ बूट करने के लिए। इसकी अच्छे टेस्टिंग करिए, गेम्स और खेल के देखिए, और सारी चीज़ अच्छे से काम कर रही है। तो अब हम ये पूरा का पूरा देख रहे हो, वायर मैनेजमेंट अच्छे से नहीं हो रखा, वायर्स वगैरह लटक रहे हैं, तो हम लोग इसे अच्छे से बांधेंगे, जो कि हमें ये मिले बांधने के लिए केस के साथ। तो अब अच्छे से वायर मैनेजमेंट मैंने केस क्लोज कर दिया है, मुझे वायर को अंदर से मैनेज होगा। अब टाइम है ग्लास के अंदर, तो इसी दोनों तरफ If you guys want to see full performance and benchmark video of this PC, you can click on the top right card icon right now. If you found this video helpful, please subscribe to this channel and please press the bell icon.